बोल के सुनेंगे? बोल के तो सुनते हैं माशाल्लाह आप लोग जी। सुनो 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 के अर्श बरी पर आपका जाना सुभान अल्लाह। कितना अच्छा लगता है अर्श बरी पे आपका जाना, कितना अच्छा लगता है और नमाज का तोहफा लाना, कितना अच्छा लगता है और नमाज का तोहफा लाना, कितना अच्छा लगता भाई सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और नमाज का तोहफा लाना, कितना अच्छा लगता है अर्श बरी पर आपका जाना, कितना अच्छा लगता है अर्श बरी पर आपका जाना, कितना अच्छा लगता है और नमाज का तोहफा लाना, कितना अच्छा लगता है और नमाज का तोहफा लाना, कितना अच्छा लगता है कि सूखे तन से सूखे तन से दूध निकलना, चाँद के दो टुकड़े होना, सूखे तन से दूध निकलना, चाँद के दो टुकड़े होना, सूरज तेरा लौट के आना, कितना अच्छा लगता है सूरज तेरा लौट के आना, एक तारीखी शेर भाई सुभान अल्लाह, कितना अच्छा लगता है।